हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको XPS 30 कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग दिखाने जा रहा हूं। तो पूरा वीडियो देखिए और कैसा है कीबोर्ड देखिए और इसका रिव्यू जानिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं XPS 30 की अनबॉक्सिंग। तो काफ़ी शानदार पैकिंग करके आया है। ये एक ऊपर से दिया हुआ है, उसके बाद इसके नीचे दिया हुआ है। निकल नहीं रहा इसको तो गाइस, काफ़ी मेहनत के बाद अब फाइनली ऊपर वाला कवर रिमूव हुआ है। अभी अंदर तो बाकी है, तो इसको भी हम लोग देखते हैं ओपन करके। तो गाइस, ये हमारा कीबोर्ड है। इसमें इन्होंने ये इसका कुछ मेनू दिया हुआ है, यूज़र मेनू, कि कैसा यूज़ करना है इसकी। हम लोग साइड में रखते हैं और आगे देखते हैं और क्या आया। इसमें ये इसका वारंटी कार्ड है, दिख रहा होगा आप लोगों को। उसके बाद आपको दिखाते हैं, ये इसका एडाप्टर आया है। देखिए, ये वाला, ये जो पिन है ये कीबोर्ड में लगेगा। और ये जो पावर है, तो यहाँ से इसको पावर देंगे, ठीक है। सो गाइस, फाइनली मैं आपको कीबोर्ड दिखाने जा रहा हूँ। तो ये हमारा XPS 30 कीबोर्ड है। जो कि बेसिक यूज़ के लिए, प्रोफेशनल यूज़ के लिए, सभी के लिए बेस्ट है। रिकॉर्डिंग स्टूडियो के लिए या प्रोग्राम्स के लिए काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। बस थोड़ी सा जो है कि कॉस्टली है, 60,000, जो हर कोई नहीं ले सकता है। तो इसके साथ है, तो देखिए, ये हमारा XPS 30 कीबोर्ड है। ये गाइस, देखिए इसका लुक कितना अच्छा है। सो ये है। सो गाइस, मैं आपको थोड़ा सा इसको प्ले करके बताता हूँ कि कैसा क्या है। ये गाइस एडाप्टर है, इसको मैं यहाँ पर इसके पीछे लगाता हूँ और फिर पावर ऑन करता हूँ। सो ये इस तरह से हमारा XPS 30 का लोगो आता है ऑन होने से पहले, और इस तरह से आता है। ये फर्स्ट में इसका जो ऑलरेडी बाय डिफ़ॉल्ट टोन है, ग्रैंड पियानो है। तो ये डायरेक्ट प्ले नहीं होगा, इसके लिए स्पीकर चाहिए होता है।
ये ग्रैंड पियानो है और मैं आपको दूसरी टोन दिखाता हूँ इसके सिंथ की। सो गाइस आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो जो आपका दिल करे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।